बिलासपुर स्थित साइंस स्पोर्ट्स हॉस्टल में हिमाचल प्रदेश के राज्य खेल वॉलीबॉल को बंद कर खिलाड़ियों को जम्मू के साई हॉस्टल में परिवर्तित करने के निर्णय की कांग्रेस पार्टी के प्रवक्ता नरेश चौहान ने कड़े शब्दों में निंदा की है। उन्होंने कहा कि भाजपा के कार्यकारी राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा जिला बिलासपुर से संबंधित होने के उपरांत भी हिमाचल प्रदेश की शान राज्य के वॉलीबॉल खेल की सुरक्षा करने में वे पूर्ण तरह विफल रहे हैं। बिलासपुर में स्थित साइंस स्पोर्ट्स हॉस्टल में हिमाचल प्रदेश के राज्य खेल वॉलीबॉल को बंद कर खिलाड़ियों को जम्मू के साई हॉस्टल में परिवर्तित करने के निर्णय की प्रदेश कांग्रेस के प्रवक्ता नरेश चौहान ने कड़ी निंदा की है। उन्होंने कहा कि भाजपा के कार्यकारी राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा जिला बिलासपुर से संबंधित होने के उपरांत भी हिमाचल प्रदेश की शान राज्य के वॉलीबॉल खेल की सुरक्षा करने में विफल रहे हैं। बिलासपुर में स्थित वॉलीबॉल खेल बंद करना भाजपा के लिए शर्मसार है। हिमाचल प्रदेश में साइंस स्पोर्ट्स हॉस्टल बिलासपुर खोला गया था, जिसमें अनेक राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर के खिलाड़ी निकले, जो कि हिमाचल प्रदेश के लिए एक गर्व का विषय है। मगर इस उपलब्धि को भाजपा केंद्र सरकार ने हिमाचल प्रदेश से छीन लिया, जो कि प्रदेशवासियों के लिए बहुत ही चिंता का विषय है। इसकी कमी है तो हिमाचल प्रदेश सरकार अपना एक कोच डेपुटेशन पे दे और उसको यहाँ पे रखे। और उसके बाद मेरी अपनी ओर से भी एक ऑफर है, हम हिमाचल प्रदेश के जो पुराने वॉलीबॉल के खिलाड़ी हैं, अगर यहाँ पर कोच की कमी है तो हम अपना कोच जो है इनको उधार पे देने के लिए तैयार है। वो यहाँ पे लोगों को जो है वो हमारे खिलाड़ियों को, युवा खिलाड़ियों को जो है वो जो है कोचिंग के। इसके पीछे सिर्फ वॉलीबॉल से जुड़ी हुई बात नहीं है, युवा बच्चों को जो खिलाड़ी बनते हैं, चाहे वो कबड्डी है, वॉलीबॉल है, बैडमिंटन है, खो खो, जो भी है, उनको हिमाचल प्रदेश सरकार 5% नौकरी में आरक्षण भी देती है। अगर यहाँ का वॉलीबॉल का खिलाड़ी जो है वो नेशनल खेलता है, इंटरनेशनल खेलता है, उसको नौकरी भी मिलती है, आने वाले समय में उसको रोजगार भी मिलता है, ये तो उससे भी महरूम कर दिया। तो ये शर्म की बात है और हमारे लिए तो और दुख की बात इसलिए है कि राष्ट्रीय अध्यक्ष यहां से होने के बावजूद भी हमारा जो है ये खेल हमारे हाथों से चला।